सब खैरियत से होंगे। ये बोर्ड है, तो इस बोर्ड को बनाना है। आज 5 बटन है, 2 सॉकेटें हैं। तो इसमें ये है कि 2 लाइट के लिए करनी है, 1 बटन 2 सॉकेटों के लिए इस्तेमाल कर लेंगे। तो वैसे 3 लाइटें और 1 डिमर के लिए, मतलब बल्ब के लिए, सॉरी उसके लिए पंखे के लिए इस्तेमाल कर लेंगे। तो इसको शुरू करते हैं। वैसे तो मैंने पहले से इसके लूप बना के रख लिए हैं, मैंने कहा वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो जाए, तो इसलिए यही है कि हम अब इस पे बनाएंगे, मतलब सिर्फ लूप डालेंगे और बाकी ओके कर देंगे। अब ये जैसे कि ये बटन है 2, इस बटन को हम पहले फेस देंगे। ये 2 बटन है, ये 2 बटन है, तो इन चारों को हम पहले फेस देंगे और फिर इधर से ही 1/5 इधर से इधर लेके जाएंगे। अब जैसे ये एक लूप है ये, तो हम पहले इसको इधर से डालेंगे, ये फेस को ओके करेंगे। अच्छा, ये बोर्ड टाइट नहीं करना, क्योंकि ये इसके जो पेज होते हैं वो अक्सर टूट जाते हैं। तो इसलिए ये है कि आप इसे हल्का नॉर्मली रखिएगा ताकि कोई पेज ना ख़राब हो जाए। इनकी साइड पेज पे जो साइड वाली जगह बनी होती है जिस पे टाइट हो रहे होते हैं, वो चूड़ी ख़राब हो जाती है। तो इसलिए इसे इजी और ध्यान से करने हैं। और तार बहुत मोटी भी नहीं डालनी इसमें, क्योंकि मुश्किल होती है, वो फिर इस पर चलती नहीं है। यहाँ तक करके इसको यहाँ पे भी इसको भी टाइट कर दिया। अब इसको टाइट करेंगे। ये टाइट करने के बाद ये देख लें, ये बटन के लिए अब इसको यहाँ से यहाँ फेस दिया, यहाँ पे फेस दिया, यहाँ से यहीं से इधर फेस दे दिया। तो अब हम ये बटन है, इस बटन के साथ अब ये 2 सॉकेटें करनी है। तो हम ये ट्रैक लूप इसको इधर ही लगा देंगे। अब ये बटन है, तो हम इस बटन के यहाँ से यहाँ पे लूप लगाएंगे, यहाँ से यहाँ पे लूप लगाएंगे। पहले उससे पहले ये इन सॉकेटों की ये न्यूट्रल है, तो हम इस न्यूट्रल को यहाँ पे लगाएंगे। इसको टाइट नहीं करेंगे ताकि हम यहाँ से इसको न्यूट्रल लगा सकें, क्योंकि सिर्फ जी 2 सॉकेट हैं जिसको न्यूट्रल, बाकी सारा इसके अंदर फेस का काम है। तो अब इसको लगाने के बाद हम यहाँ से यहाँ पे लगाएंगे, यहाँ से यहाँ पे, या यहाँ से यहाँ पे, यहाँ से आपको मर्जी करें, लेकिन मैं यहाँ से यहाँ पे लगाऊंगा।
जितनी लंबीदार हो जाए अच्छी बात है। ये इसको यहाँ पे टाइट करेंगे, ये इसको इसकी बना लेंगे और इसकी भी बना लेंगे। अच्छा, इसके लिए आप 329 की भी तार इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास जो पड़ी थी मैंने वही इस्तेमाल कर दी है। तो ये लगाने के बाद इसको यहाँ पे टाइट कर देंगे। ये देखें, अब ये इस पर क्योंकि पेज यूज हो गया तो मैं इस पर इससे दोबारा वहीं पे टाइट कर दूँगा एक नॉर्मल हिसाब से, क्योंकि वो आगे टाइट नहीं हो रही। तो मैं अब इसको इस पर ट्राई करता हूँ। ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब ये सॉकेटों के लिए, इन दो सॉकेटों के लिए ये बटन हो गया, इन दो सॉकेटों के लिए ये बटन हो गया, इन दो सॉकेटों के लिए ये बटन हो गया, और ये बल्ब के लिए और ये इसकी डिमर के लिए ये यहाँ से यहाँ पे तार लगाएंगे और यहाँ पे रील पर ये डिमर के लिए लगा दिया। ये इसकी डिमर के लिए यहाँ पे आप टेप कर देंगे और ये एक पंखे के साथ वायर लगेगी और न्यूट्रल उधर से हो जाएगी। और इसको यहाँ पे आप न्यूट्रल लगानी है और सिर्फ यहाँ पे फेस लगाना है यहाँ पे। तो हम इसको यहाँ पे और यहाँ पे फेस लगाएंगे तो ये बोर्ड चल पड़ेगा। और यहाँ पे बल्ब होगा, यहाँ पे भी बल्ब होगा और यहाँ पे भी बल्ब होगा, क्योंकि इस बटन से ये दो सॉकेटें कंट्रोल हो रही हैं। और यहाँ पे भी बल्ब, यहाँ पे भी बल्ब, यहाँ पे भी बल्ब। और ये डिमर का, ये डिमर के लिए। तो ये नॉर्मल सादा सा कनेक्शन है। तो अगले इसी वीडियो में मैं आपको बताऊंगा सीरीज़ के बोर्ड कैसे बनता है। उससे डायरेक्ट सॉकेट भी बनानी है ताकि वो डायरेक्ट भी हो जाए और सीरीज टाइम आने पे सीरीज़ भी बन जाए। शुक्रिया। मेरे चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब